एक प्यारी सी सुबह थी और स्कूल में बच्चे खुशी खुशी आ रहे थे। तभी अचानक एक अजीब मेहमान स्कूल के दरवाजे पर नजर आया। बच्चे हैरान रह गए। ये क्या है? एक तोता स्कूल आ रहा है। तोता मुस्कुराकर बोला, हेलो दोस्तों, मेरा नाम पॉली है। आज मेरा पहला स्कूल डे है। ABC, repeat after me. ABC. Very good, पॉली। And now, आप पॉली रोज स्कूल आता है क्योंकि सीखना सबके लिए जरूरी है।